इंडिया की ये 4 ट्रेन जर्नी आपको लाइफ में एक बार तो जरूर करनी चाहिए। नंबर 1, जैसलमेर टू जोधपुर। आपका ये सफर डेजर्ट से शुरू होने वाला है। नंबर 2, मुंबई टू गोवा। आपका ये सफर बड़े बड़े टनल और खूबसूरत वाटरफॉल के बीच से होने वाला है और इस जर्नी में आपको दूध सागर वाटरफॉल भी देखने को मिलेगा, जो कि काफी खूबसूरत वाटरफॉल है। नंबर 3, मंडपम टू रामेश्वरम। ये ट्रेन जर्नी पंबन ब्रिज से होने वाली है, जो कि समंदर पर बना है और जब समंदर उफान पर होता है तब समंदर की लहरें ट्रेन की पटरी को भी छूती है। नंबर 4, जम्मू से बारामुल्ला जर्नी खूबसूरत स्नो के बीच से होने वाली है। तो इस वीडियो को सेव कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।